या अल्लाह तेरे जिक्र से ही दिन अपना हो तमाम बच्चों की शाम। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबियीन अम्मा बाद فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیا الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلا آلک واصحابک یا حبیب اللہ وعلا آلک واصحابک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلا آلک واصحابک یا نور اللہ وعلا अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो मुझ पर एक दिन में 50 बार दुरूद पाक पढ़े कयामत के दिन मैं उससे हाथ मिलाऊंगा। हाँ सल्लू अला हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। प्यारे बच्चों अगर इसमें दीजिएगा नाज़रीन, हम सबको भी दुरूद पाक की कसरत करनी चाहिए। दुरूद पाक के बेशुमार फ़ज़ाइल हैं, उनमें से एक फ़ज़ीलत मैंने आपको बताई कि जो रोज़ 50 बार दुरूद पाक पढ़ेगा उसे इनाम क्या मिलेगा कि कल बरोज़ क़यामत हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम उससे हाथ मिलाएंगे। ये बहुत एज़ाज़ की बात होगी, उस वक्त ये बड़े मुकद्दर वाला होगा, उस वक्त ये बड़ी कदर वाला शख्स होगा कि जिससे हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हाथ मिलाएंगे। और हम सबको तो वैसे भी 313 बार दुरूद पाक पढ़ना चाहिए। प्यारे बच्चे अगर सुंदिशे के नाज़रीन, आइए बढ़ते हैं पहले सेगमेंट की जानिब, जिस सेगमेंट का नाम है तिलावत कुरान पाक। बच्चों की शाम। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। व अलैकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं मुहिब भाई आप? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आप कैसे? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। जी मुहिब भाई, कौन सी सूरत की तिलावत सुनाएंगे आज? मैं सूरतुल माऊन की तिलावत जी सुनाइए। प्यारे बच्चों अगर समझे कि नाज़रीन, तिलावत कुरान पाक को खामोश रहकर खूब तवज्जो के साथ सुनें। जी मुहिब शुरू फरमाएं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. بسم الله فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون
الذين هم يراءون ويمنعون الماءون أمرت بالله صدق الله العظيم سبحان اللہ ماشاء اللہ محب بھائی اللہ پاک آپ کو بار بار میٹھا مدینہ دکھائے اللہ پاک آپ کو بار بار حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرمائے پیارے بچے اور جماعت شیخ ناظرین تلاوت قرآن پاک کے بعد ہم کرتے ہیں آپ سے آج کا سوال بچوں کی شام پیارے بچے اور جماعت شیخ ناظرین آج کا سوال کیا کہ میں آپ کو بتاتا چلوں آج کا سوال یہ ہے کہ بتائیں نماز میں خانہ کعبہ کی طرف منہ کرنے کا حکم کس شہر میں نازل ہوا مکہ شریف میں یا مدینہ شریف میں یار بچے اور قسمت شیخ کے ناظرین آئیں بڑھتے ہیں اگلے سیگمنٹ کی جانب جس سیگمنٹ کا نام ہے نعت رسول مقبول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم بچوں کی شام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کیسے ہیں حسن بھائی آپ الحمدللہ آپ سنیں الحمدللہ رب العالمین علی کل حال جی حسن بھائی صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ ایسا میری نا یہ دل کے
رنگ میرا بس خام نوائے رضا نہ یہ طرز میری نہ یہ رنگ میرا اے دیشا دے احیبا ناتے پتا شد پیدا جانا جگ راج کو تاج تو رے سسو ہے تجھ کو شہید دوسرا جانا سبحان اللہ ماشاء اللہ حسن رضا بھائی اللہ پاک آپ کو بار بار میٹھا مدینہ دکھائے اللہ پاک آپ کو بار بار حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرمائے پیارے بچے اور کڈز مدینہ کے ناظرین آئیے بڑھتے ہیں اگلے سیگمنٹ کی جانب جس سیگمنٹ کا نام گئے تذکرہ گئے نیکوں کا بچوں کی شان پیارے بچے اور کڈز مدینہ کے ناظرین ہمارے ساتھ موجود ہیں فضل بھائی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی فضل بھائی کیسے ہم الحمد للہ رب العالمین علی کل حال آپ کیسے رمضان بھائی الحمد للہ رب العالمین علی کل حال جی فضل بھائی پیارے بچوں اور کڈز مدنی چینل کے ناظرین اس سیگمنٹ میں آج ہم اللہ پاک کے ایک بہت ہی نیک بندے کا ذکر سنیں گے جن کا نام ہے عبد الرحمن ابن جوزی حنبلی رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا لقب جمال الدین ہے آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی ولادت یعنی برتھ بغداد شریف میں ہوئی آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ قرآن پاک کے حافظ اور بہت بڑے عالم دین تھے آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے 87 استادوں سے علم دین حاصل کیا آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو بیان کرنے کا بہت شوق تھا اسی وجہ سے آپ نے چھوٹی عمر سے ہی بیان کرنا شروع کر دیا تھا آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے اجتماع میں بیان سننے والوں کی تعداد تقریباً 10,000 تک ہوتی اور کبھی کبھی تو اس اجتماع میں تعداد 1,00,000 تک پہنچ جاتی تھی آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی مبارک احادیث سے بہت محبت تھی اور آپ نے حدیث کی بڑی بڑی کتابیں زبانی یاد بھی فرما لی تھی آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ بہت اچھے رائٹر بھی تھے آپ کی لکھی ہوئی کتابوں کی تعداد 300 تک بتائی جاتی ہے آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا انتقال رمضان کے مبارک مہینے میں ہوا آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا جنازہ آپ کے بیٹے ابو القاسم علی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے پڑھایا آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا مزار مبارک مشہور ولی امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے مبارک مزار کے پاس ہے اللہ پاک کی ان پر رحمت ہو اور ان کے صدقے ہماری بلا حساب مغفرت ہو آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم بہت بہت شکریہ فضیل بھائی اللہ پاک آپ کو بار بار میٹھا مدینہ دکھائے پیارے بچے اور کڈز مدینہ کے ناظرین آئیے بڑھتے ہیں اگلے سیگمنٹ کی جانب جس سیگمنٹ کے نام گئے آج کی سنت بچوں کی شان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی فضان بھائی کیسے ہیں آپ الحمد للہ رب العالمین علی کل حال آپ کیسے ہیں رمضان بھائی الحمد للہ رب العالمین علی کل حال جی فضان بھائی پیارے بچوں اور کڈز مدینہ چہرے کے ناظرین آج ہم ایسے کام کی سنتیں سیکھنے والے ہیں جو کام ہم کرتے ہی رہتے ہیں اب اگر وہی کام ہم سنت کے مطابق کریں گے تو ہمیں ثواب بھی حاصل ہو مل سکتا ہے تو پیارے بچوں وہ کام ہے پانی پینا جی ہاں آج ہم پانی پینے کی سنتیں اور آداب سیکھیں گے پانی بیٹھ کر رائٹ یا روشنی میں دیکھ کر سیدھے ہاتھ سے بسم اللہ پڑھ کر اور 3 سانس میں اس طرح پئیں کہ ہر مرتبہ گلاس کو منہ سے ہٹا کر سانس لیں پہلی اور دوسری مرتبہ ایک ایک گھونٹ پئیں اور تیسری سانس میں جتنا چاہیں پئیں جب پی چکیں تو الحمدللہ کہیں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اونٹ کی طرح ایک ہی گھونٹ میں نہ پی جایا کرو بلکہ 2 یا 3 بار
पिया करो और जब पीने लगो तो बिस्मिल्लाह पढ़ा करो और जब पी चुको तो अल्हम्दुलिल्लाह कहा करो। आए एक बार रिपीट करते हैं कि पानी बैठकर उजाले में देखकर सीधे हाथ से बिस्मिल्लाह पढ़कर पानी पीना है और तीन सांस में और पीने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहना है। अल्लाह पाक से दुआ है हमने जो कुछ सुना उस पर अमल करके दूसरों तक पहुँचाने की तौफीक अता फरमाए। आमीन बिजाह नबी अमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लु अल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बहुत बहुत शुक्रिया फजान भी, अल्लाह पाक आपको बार में मीठा मदीना दिखाए और अल्लाह पाक हम सबको सुन्नतों का आमिल बनाए, सुन्नतों पर अमल करने वाला बनाए। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी के नाज़रीन आइए बढ़ते हैं अगले सेगमेंट की जानिब जिस सेगमेंट का नाम है रेडी स्टडी गो। बच्चों की शाम। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी के नाज़रीन सेगमेंट है रेडी स्टडी गो। जी हमारे साथ इस सेगमेंट में हुआ करती हैं दो टीमें, अब बुलाते हैं टीम बक्की को। माशाल्लाह टीम मक्की आ चुकी है, अब बढ़ते हैं टीम मदनी की जानिब। माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा यहाँ से तारुफ लेना शुरू करेंगे टीम मक्की के, पहले कंटेस्टेंट अपना तारुफ दें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम अहमद मुश्तबा है। अहमद मुश्तबा भाई जी। मोहम्मद बिलाल और अहमद मुश्तबा भाई जी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम सैयद मोहम्मद हसनैन यूसुफ। हसनैन भाई माशाल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम मोहम्मद शयान है। माशाल्लाह शयान भी और हसनैन भाई टीम मदनी में और अहमद मुश्तबा भाई और इंशाल्लाह और आपका नाम बिलाल भाई माशाल्लाह टीम मक्की में। यार बच्चों अगर सुनती चाहिए नाज़रीन इन चार कंटेस्टेंट के दरमियान दो टीमें डिवाइड हो चुकी हैं, अब बढ़ते हैं इनको बताते हैं कि इस सेगमेंट में होगा क्या और किस तरीके से इस सेगमेंट को आगे लेके चलेंगे। जी यहाँ पे होंगे दो राउंड और दोनों राउंड बजर राउंड होंगे, जिसने पहले बजर प्रेस की उसे सवाल का जवाब दिया जाएगा और जिसने सवाल के बीच में बजर प्रेस की तो उसके साथ क्या होगा ये बताता हूँ। कि जैसे आपने बजर प्रेस की सवाल के बीच में, सवाल मेरा कम्प्लीट नहीं हुआ तो आपने बजर प्रेस कर दिया, अब मैं पूछूँगा टीम मदनी से सवाल, यानी टीम मक्की ने अगर प्रेस कर दी सवाल के बीच में बजर प्रेस तो टीम मदनी से सवाल होगा, यूं होगा कुछ यूं। सही है, रेडी हैं आप लोग? एक सवाल के दुरुस्त जवाब देने में मिलेंगे एक नंबर और गलत जवाब देंगे तो कोई नंबर माइनस भी नहीं होगा और ना ही कोई नंबर मिलेगा। रेडी हैं आप लोग? रेडी जी। चलिए बढ़ते हैं पहले राउंड की तरफ जिस सेगमेंट का नाम है रेडी रेडी गो। जी पहला सवाल, कुरान पाक में किस वाक्य को अहसनुल कसस कहा गया है? जी टीम मक्की यूसुफ में हजरत यूसुफ अलैहि सलाम के वाक्य को हसनुल कसस कहा गया है। जी सूरह यूसुफ में हजरत यूसुफ अलैहि सलाम के वाक्य को हसनुल कसस का यानी सबसे अच्छा बयान कहा गया है। जवाब इनका दुरुस्त है माशाल्लाह। जी बताइए कि अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की विलादत बर्थ कहाँ हुई? टीम मदनी अल्लाह ताला अलैहि व आलिहि व बारिक व सल्लम की विलादत यानी बर्थ मक्का मुकर्रमा में हुई। मक्का शरीफ में हुई। जवाब दुरुस्त है सुभान अल्लाह माशाल्लाह। जी अगला सवाल, जी जो मैंने पहले सवाल किया था वो सवाल ये था कि अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की विलादत यानी बर्थ कहाँ हुई और जवाब तो मक्का शरीफ में। जवाब इनका दुरुस्त हो चुका है माशाल्लाह। जी बढ़ते हैं हम तीसरे सवाल की जानिब, सूरह शिफा किस सूरत को कहा जाता है? ये टीम मक्की सूरह फातिहा। ये कह रहे हैं सूरह फातिहा को कहा जाता है, आप होते तो आप क्या जवाब देते? सूरह फातिहा ये भी जवाब देते मगर जवाब टीम मक्की का दुरुस्त है माशाल्लाह। जी चौथा सवाल, अमीर अहले सुन्नत की किसी एक मशहूर किताब का नाम बताएं? टीम मक्की फैजान सुन्नत। ये कह रहे हैं फैजान सुन्नत, जवाब इनका दुरुस्त है माशाल्लाह। जी अगला सवाल, कहा लगाना सुन्नत है या मुस्कुराना? टीम मदनी मुस्कुराना। कह रहे हैं मुस्कुराना सुन्नत है। जी बताइए जवाब दुरुस्त है? जी माशाल्लाह ये कह रहे हैं इनका जवाब दुरुस्त है और इनका जवाब दुरुस्त है माशाल्लाह। जी अगला सवाल, हजरत आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा का पूरा नाम बताइए यानी उनका और उनके वालिद का नाम? जी टीम की आयशा बिनत अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु ताला।
आयशा बिन्त अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला अन्हुमा जवाब दुरुस्त है। माशाल्लाह जी, अगला सवाल, नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के नाना जान का नाम क्या है? जी आपने मजा बहस पहले कर ली, अब बढ़ते हैं टीम मक्की की जानिब। जी हजरत हवा, हजरत वहाब रदी अल्लाह, ये कह रहे हैं हजरत वहाब और हजरत हवा। पूछना भाई, ये कह रहे हैं हजरत वहाब, जवाब इनका दुरुस्त है। माशाल्लाह जी, आठवां सवाल, खातून जन्नत कौन सी जन्नती सहाबिया का लकब है? जी बताइए। जी क्लोज है सवाल, दोबारा होगा, बजर आपने प्रेस बात दोबारा करनी होगी। खातून जन्नत कौन सी सहाबिया का लकब है? टीम मक्की, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे प्यारी बेटी हजरत फातिमतु ज़हरा का लकब है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बेटी हजरत फातिमतु ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का लकब है। जवाब इनका दुरुस्त मान लेते हैं, ज़हरा है, ज़हरा नहीं है। सही जी, अगला सवाल और सेगमेंट का सेकंड लास्ट सवाल, कुरान पाक में सबसे ज्यादा कौन सी आयत दोहराई गई है? टीम मदनी, फबिअय्यि आलाई रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, कुरान पाक में 31 दफ़ा दोहराई गई है। फबिअय्यि आलाई रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, कुरान पाक में 31 दफ़ा यानी 31 टाइम्स दोहराई गई है। जवाब इनका दुरुस्त है। माशाअल्लाह, सेकंड का लास्ट सवाल, हज़रत अब्दुल्ला शाह गाज़ी रहमतुल्लाह की दाड़ अली का मज़ार कहाँ है? जी टीम मदनी, कराची में, कह रहे हैं कराची में और जवाब इनका दुरुस्त है। माशाल्लाह, यहाँ पे पहला राउंड मुकम्मल होता है, अब बढ़ते हैं आपकी कॉल्स की जानिब। मेरा नाम सानने मिक्कर अतिदवाद कराम, रमजान भाई कैसे हैं आप? मैं आज नाच सुनाऊंगा, वाह क्या जूदो करम है शहबत माशाअल्लाह माशाअल्लाह। हसन भी अल्लाह पाक आपकी आवाज़ में मसीद बरकत अता फरमाए। जी बढ़ते हैं नेक्स्ट कॉल की जानिब। अरे प्यारे प्यारे रमजान भाई, मैं हूँ गुलाम मोहम्मद अत्तारी और मैं हूँ अहमद जान अत्तारी, हम दोनों भाई हैं तो शरीफ से, हम आज काम सुनाएंगे। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, अल्लाह पाक आपकी आवाज़ में भी आप दोनों की आवाज़ में मजीद बरकत दे अता फरमाए। जी नेक्स्ट कॉल। मेरा नाम है रिदा अख्तारिया, मैं इस्लामाबाद से बात कर रही हूँ, मैं आज आपको मदनी मत से सुनाऊंगी, मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है इंशाअल्लाह। बच्चों की शाम जिंदाबाद, किड्स मदनी चैनल हमारा मदनी चैनल, जज़ाकअल्लाह खैरा। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। जी नेक्स्ट कॉल। मेरा नाम फातिमा बीबी है, मैं दारुल मदीना में पढ़ती हूँ, आज मैं आपको सुनाऊंगी सहारा ये सरकार जिंदगी के लिए तड़प रही हूँ, मदीने की आज़ादी के लिए किस मदनी चैनल हमारा मदनी चैनल जाकल्लाहु खैरा। आमीन। प्यारे बच्चों और किस मदनी चैनल नाज़रीन, यहाँ पे हमने कॉल्स तो ले ली, अब बढ़ते हैं आपको बताते हैं स्कोर क्या है। स्कोर कुछ यूँ है कि 6 सवालात के दुरुस्त जवाब टीम मक्की ने दिए हैं और 4 सवालात के दुरुस्त जवाब टीम मदनी ने दिए हैं। अब आपके पास हैं 2 ऑप्शन, या तो आप छोटा गिफ्ट लें और चले जाएं, या आप आगे कंटिन्यू करें। अगर आप आगे जाकर भी पीछे रहते हैं तो आपको कोई गिफ्ट नहीं मिलेगा, और अगर आप जीत जाते हैं तो आपको बड़ा गिफ्ट मिलेगा। कंटिन्यू करेंगे, सोच रहे हैं जी, दोनों मशवरा भी कर लें आपस में।
फाइनल यही है, ये कंटिन्यू करेंगे। चलें बढ़ते हैं अगले राउंड की तरफ। किस सेगमेंट के रेडी? पहला सवाल, कुरान पाक की किस सूरत में सिर्फ एक ज़ेर आती है? टीम मक्की। सूरतुल इखलास। सूरतुल इखलास, जवाब इनका दुरुस्त है। माशाल्लाह, जंगे बदर में सहाबा किराम की तादाद कितनी थी? टीम मदनी। 313। 313, जवाब इनका दुरुस्त है। माशाअल्लाह, इमाम गजाली रहमतुल्लाह की दादाली का असल नाम क्या है? जी टीम मदनी, मोहम्मद बिन मोहम्मद। मोहम्मद बिन मोहम्मद गजाली रहमतुल्लाह की दादाली, जवाब दुरुस्त है। जी अगला सवाल, बताएं एक तवाफ में कितने चक्कर लगाए जाते हैं? टीम मक्की। 7, और जवाब इनका दुरुस्त है। माशाअल्लाह, जी जी, सबसे पहले कुरान पाक की जो आयत नाजिल हुई वो किस सूरत में है? टीम मदनी। सूरह अलक में। सूरह अलक में, जवाब इनका दुरुस्त है। यहाँ पर 5 सवाल मुकम्मल हुए, अब बढ़ते हैं आखिरी 5 सवाल की तरफ। जी, अरकान इस्लाम में सबसे अहम रुकन कौन सा है? टीम मक्की। कलमा तैयबा, यानी कलमा तैयबा यानी इस बात की गवाही देना कि अल्लाह पाक के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। कलमा पाक यानी इस बात की गवाही देना कि अल्लाह पाक के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम अल्लाह पाक के रसूल हैं, जवाब दुरुस्त है। जी अगला सवाल, हजरत हारून अलैहिस्सलाम किन नबी अलैहिस्सलाम के भाई हैं? जी टीम मदनी। हजरत हारून अलैहिस्सलाम हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के भाई हैं। हजरत हारून अलैहिस्सलाम हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के भाई हैं, ये इन्होंने जवाब दिया। गाइए जवाब क्या है? यही जवाब है, ये तो कह रहे हैं यही जवाब है, मगर इनका जवाब भी दुरुस्त है। जी अगला सवाल, दोजख पर मुकर्रर फरिश्तों की तादाद बताएं। दोजख पर मुकर्रर फरिश्तों की तादाद बताएं। टीम मक्की। 19। ये कह रहे हैं 19, और इनका जवाब दुरुस्त है। जी नेक्स्ट क्वेश्चन, अस्माए हुस्ना किसे कहा जाता है? जी टीम मक्की। अल्लाह के नामों को। अल्लाह अज़्ज़ोजल के नामों को, और जवाब इनका दुरुस्त है। जी और यहाँ पर सवाल ख़त्म हुए क्योंकि पहले भी 3 कर चुका था और अब 7 कर लिए, तो यहाँ पर 20 सवाल मुकम्मल हुए। अब देखते हैं स्कोर क्या बताता है। जब तक हम नारे लगाते हैं, हर सगा भी है नबी, सब सगा भी या तभी, चार यारा ने नबी, हजरत सिद्दीक भी, और उमर फारूक भी, उस्मान वली, फातिमा और अली, है हसन हुसैन भी, वालिदैन ए नबी, हर सो जाए नबी, है मुआविया भी, और अबू सुफियान भी, जन्नती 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 जन्नती, मोहम्मद मुस्तफा सबसे आखिरी नबी, अहमद मुजतबा सबसे आखिरी नबी, आमिना का लाडला सबसे आखिरी नबी, शादी गए दो जरा सबसे आखिरी नबी, है हबीब किबरिया सबसे आखिरी नबी, है शबीर उल वरा सबसे आखिरी नबी, है हमारा नजरिया सबसे आखिरी नबी, अकीदा सब सगा बका सबसे आखिरी नबी, अकीदा अहले बैत का सबसे आखिरी नबी, औलिया का नजरिया सबसे आखिरी नबी, नजरिया तार का सबसे आखिरी नबी, हमारा मदनी मकसद क्या हो गए? अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, प्यारे बच्चे अगर जमंदी शेख नाजी आई, ये बढ़ते हैं आपकी कॉल की तरफ। जी अहमद अत्तारी, और मैं हूँ मोहम्मद तलहा अत्तारी चिन्नियोट से। आज हम आपको एक बहुत ही प्यारी सी नात सुनाएंगे। देख तो नियाजी जरा
गया क्या बिल्ली वाना, देख तो नियाजी जरा, सो गया क्या दीवाना, उनकी याद में शायद आंख लग गई होगी, आंख लग गई होगी, सोचता हूँ मैं वो घड़ी क्या जब घड़ी होगी। माशाल्लाह माशाल्लाह, जज़ाकअल्लाह खैरा, बहुत बहुत शुक्रिया आपने हमें कॉल की। जी यहाँ पर मैं आपको बताता चलूँ कि आज की टीम, आज की वो टीम कौन सी है जो विनर है, आज की जो टीम विनर करार पाई है वो है टीम मक्की। माशाल्लाह टीम मक्की को तहाइफ देंगे और वैसा तोहफा। दूसरा और यहाँ पर दोनों को ये भी देंगे। माशाल्लाह आप दोनों टीमों ने बहुत अच्छा मुकाबला किया, बहरहाल एक ने पीछे ही रहना था। प्यारे बच्चों आइए बढ़ते हैं अगले सेगमेंट की जानिब, जिस सेगमेंट का नाम है जुमले बनाइए। बच्चों की शान। प्यारे बच्चों सेगमेंट है जुमले बनाइए। इस सेगमेंट में आपको कुछ वर्ड दूंगा और आपने जुमला बनाना होगा, उन वर्ड्स को यूज करते हुए जुमला बनाना होगा। जी पहले जुमले के वर्ड्स हैं, दिल चाहिए खुश अम्मी अब्बू का कंडा, दिल चाहिए खुश अम्मी अब्बू का करना। चले भाई नीचे से भी सवालात के जवाब आ रहे हैं, चले आ जाए। अम्मी अब्बू का दिल दिल खुश करना चाहिए। चले भाई ये जवाब दे रहे हैं। जी अगले भाई, अम्मी अब्बू का दिल खुश करना चाहिए, ये कह रहा है अम्मी अब्बू का दिल खुश करना चाहिए, दोनों तो यही कह रहे हैं। जी फजल भाई जवाब दुरुस्त है। जी फैलान जवाब दुरुस्त है माशाल्लाह। जी हसन भाई, हसन भाई भी कह रहे हैं जवाब दुरुस्त है और इन दोनों का जवाब दुरुस्त है। माशाल्लाह दुआ है मैं सवाब, दुआ है मैं सवाब, दुआ है मैं सवाब। चना आप दोनों भी जवाब देंगे और बाकी आप तीनों भी जवाब देंगे। जी दुआ में सवाब है। जी भाई दुआ में सवाब है। जी भाई दुआ में सवाब, दुआ में सवाब। जी हसन भाई को मैं देख, सही भाई ये यहीं से कह रहे हैं सही है और इनका जवाब दुरुस्त है। माशाल्लाह दुआ में सवाब है। सर्दी हिफाजत करनी से चाहिए, सर्दी हिफाजत करनी से चाहिए, सर्दी हिफाजत करनी से चाहिए। जी आप जवाब दें। सर्दी से हिफाजत करनी चाहिए। माशाल्लाह जी सर्दी से हिफाजत करनी चाहिए। जी भाई सर्दी से हिफाजत करनी चाहिए। जी सही है जवाब दुरुस्त, जवाब दुरुस्त है, ये भी कह रहे हैं जवाब दुरुस्त है और इनका जवाब दुरुस्त है। माशाल्लाह प्यारे बच्चों ये तो हमारा सेगमेंट जुमले बनाइए और इसमें माशाल्लाह तीनों जुमले बहुत अच्छे तरीके से बनाए गए। जी अब आज का सवाल क्या था और उसका दुरुस्त जवाब क्या है इंशाल्लाह ये बताने जा रहा हूँ। सवाल ये था कि नमाज में खाना काबा की तरफ मुँह करने का हुक्म किस शहर में नाजिल हुआ, मक्का शरीफ में या मदीना शरीफ में, और दुरुस्त जवाब है मदीना शरीफ में। जिन्होंने जवाब दिया अल्लाह पाक उन सबको बार बार मीठा मदीना दिखाए। प्यारे बच्चों इसी के साथ हमारे प्रोग्राम बच्चों की शाम को वक्त इख्तिताम तक पहुँचा। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट एपिसोड में, अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, हमें दीजिए इजाज़त, हमारे प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ है मगर मदनी चैनल आपके साथ कनेक्ट है, कनेक्ट रहिए मदनी चैनल के साथ, किड्स मदनी चैनल देखते रहिए। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जाएँ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें। सल्लु अला हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। या अल्लाह तेरे जिक्र से ही दिन अपना हो तमाम बच्चों की शान।